आखिरकार इस बच्चे का हाल ऐसा कैसे हुआ? जी हाँ दोस्तों, हम लोगों ने कॉलोनी की ब्रीडिंग रोक दी और उसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं केज के अंदर एक चिक्स है जिसके कि पंख ऐसे हैं कुछ जो कि बिल्कुल भी ढंग से नहीं आए हुए हैं। हुआ ऐसा था दोस्तों कि मटकी में जब ये चिक्स था तो इसकी माँ ने इसकी फेदर प्लकिंग कर दी थी, मतलब इसके पंख जो है वो निकाल दिए थे। उसके बाद से ये चिक्स ऐसा दिख रहा है। मुझे डर था कि ये ज़िंदा रह पाएगा या नहीं रह पाएगा, तो हमने इसको इस पिंजरे में ही रहने दिया जहाँ पर इसके माँ बाप थे। अब ये धीरे धीरे दोस्तों दाना पानी खाने लगा है और मुझे उम्मीद है कि